डीजीपी सीताराम मरडी ने हिमाचल के सभी दवा विक्रेताओं से अपील की है कि वे खांसी व बुखार की दवा खरीदने वालों का नाम, पता और मोबाइल नंबर अपने पास दर्ज करें। इससे कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग और संभावित फ्लू मरीजों को चिन्हित कर चेकिंग में आसानी होगी। इसके साथ ही डीजीपी ने कोरोना के दौरान भेदभाव की शिकायतों पर कड़ी नाराजगी जताई है। मरडी ने कहा कि कोरोना किसी जाति या धर्म, वीआईपी या आम आदमी देखकर नहीं जकड़ता है। ऐसे में लोग भेदभाव न करें। पीएलटीवी के लिए शिमला से ब्यूरो रिपोर्ट।